हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं दीपक सामोल और मेरे पास है नोकिया का एक मॉडल है। तो इसको हम आज करेंगे डिसअसेंबली और जानेंगे इसका अंदर जो क्या क्या कंपोनेंट लगा है, इसका रिंगर कैसा है, माइक कैसा है, इसका स्पीकर कैसा है, ओके, वॉल्यूम की, ये सब आप कैसे चेंज कर सकते हैं, इसका नीचे वाला सी बोर्ड कैसा है, आज इस वीडियो में हम जानेंगे। तो दोस्तों ये जो है ये है नोकिया का मॉडल। यहाँ पर आप देख सकते हैं TA1086, ठीक है, TA1086, ये आपका है नोकिया 2.1, ओके, नोकिया 2.1 ये है मॉडल। तो देखिए इसको डिसअसेंबली करने से पहले आपको अपना इसका जो मेमोरी चिप है ये आपको निकाल लेना है, मेमोरी चिप को, और दोनों सिम को भी आपको निकाल लेना है, और जितने भी सारे स्क्रू है ना इसको आपको सब निकाल लेना है। निकालने के बाद देखिए आपको यहाँ पर ये जो आप सिल्वर कलर का बॉर्डर देख रहे हैं ना, यहाँ पर आपको इसके नीचे एक गैप क्रिएट करना है। देखिए मैं अभी कर रहा हूँ, देखिए यहाँ पर देखिए गैप क्रिएट हो गया अभी। तो आपको यहाँ से इसको ठीक है, अभी ये कवर जो है पूरा आपका खुल चुका है, ओके, ये है कवर इसका। यहाँ पर आपका नीचे देखिए लगा है, वाइब्रेटर लगा है नीचे, और यहाँ पर आपका ये देखिए रिंगर का पॉइंट देखिए, मैं आपको थोड़ा अच्छे से बता दूँ। देखिए आपका जो रिंगर है ना यहाँ पर टच होता है, यहाँ पर टच होता है, और आपका रिंगर काम नहीं कर रहा है तो देखिए आपका यहाँ पर कार्बन हो गया, नहीं तो ये जो कनेक्शन यहाँ पर जाता है ये इस पॉइंट पर टच होता है, मदरबोर्ड में, सॉरी नीचे वाला सी बोर्ड में यहाँ पर टच होता है। तो यहाँ पर अगर आपका कार्बन हो जाएगा तो आपका रिंगर काम नहीं करेगा, या फिर कभी कभी काम करेगा, कभी काम नहीं करेगा। आपको इसको अच्छे से इसको थिनर से थोड़ा वॉश कर लेना है, ठीक है। ये आपका है एंटीना पॉइंट, ये वाइब्रेटर यहाँ पर लगा है, वाइब्रेटर पीछे वाला में और कुछ नहीं है, ये भी आपका एंटीना पॉइंट है। चलिए ये हो गया पीछे वाला की तरफ। तो अभी आपको क्या करना है, बैटरी को निकाल लेना है। और यहाँ पर देखिए पहले मैं आपको ये वाला थोड़ा बोर्ड को, नीचे वाला जो सीसी बोर्ड है, आपको इसको आराम से निकालना है। यहाँ से इसको कनेक्टर को भी आप निकाल लीजिए, और ये जो बोर्ड को आप यहाँ से, ये भी बोर्ड जो है आपका अभी निकल चुका है। तो दोस्तों देखिए आपके बोर्ड के बारे में बात करते हैं। आपका जो माइक है ये नॉर्मल माइक है, आप चाहें तो इसमें जो यूनिवर्सल माइक आता है आप उसको भी इसमें लगा सकते हैं। इसमें वो वाला माइक भी इसमें आराम से लग जाएगा आपका, ठीक है। और यहाँ पर रिंगर की बात करते हैं। देखिए आप इसका जो रिंगर कैसा है, ये उसका रिंगर, ठीक है। अगर आपका रिंगर खराब भी आए तो देखिए आप ये वीडियो की देखकर भी पता कर सकते हैं कि रिंगर कैसा दिखता है। और ये आपका है चार्जिंग कनेक्टर। ये मैं जो सेट आया था मेरे पास, ये चार्जिंग कनेक्टर जो आया था चेंज करने के लिए, मैं ऑलरेडी इसमें चार्जिंग कनेक्टर जो है इसको चेंज कर चुका हूँ, ठीक है। ये नीचे वाला सीसी बोर्ड है। तो अभी आगे जितने भी लगा है कनेक्टर है हम सबको अभी कर लेते हैं यहाँ पर रिमूव, उसके बाद मदरबोर्ड को निकालेंगे। आप साइड थोड़ा वॉल्यूम देख लीजिए, यहाँ पर वॉल्यूम माइनस, ये प्लस माइनस, यहाँ पर पावर ऑन की। अब जो वॉल्यूम है अगर आपका ये फ्लेक्स ख़राब हो जाता है, या फिर यहाँ पर कट हो जाता है, तो आपको ये जो वॉल्यूम का भी ये आप टोटली फ्लेक्स जो है आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। ये हो गया आपका वॉल्यूम के बारे में। तो अभी जो ये मदरबोर्ड है हम इसको अभी निकाल लेते हैं। ये है कैमरा उसका पीछे वाला, यहाँ पर एंटीना पॉइंट को भी आप थोड़ा यहाँ से निकाल लीजिए। ठीक है, ये उसका मदरबोर्ड जो है वो अभी निकल चुका है। ये आगे आगे वाला कैमरा है, इसको भी हम थोड़ा यहाँ पर निकाल लेते हैं।
तो दोस्तों देखिए, इसका जो स्पीकर के बारे में बात करता हूँ, देखिए इसका जो रिंगर और स्पीकर आप देख सकते हैं दोस्तों। देखिए रिंगर और स्पीकर जो है ना, दोनों पूरा सेम है यहाँ पर, ठीक है। ये वाला आपका स्पीकर का काम करेगा विथ प्लस वो भी रिंगर का काम करेगा, क्योंकि ये डुअल टाइप दोनों तरफ ही देखिए जो है इसका आगे तरफ देख सकते आप, दोनों तरफ इसका रिंगर का पॉइंट दिया हुआ है, ठीक है। तो इसलिए इसमें 2 रिंगर लगाया है और एक रिंगर आपका इसका स्पीकर का भी काम करेगा, ये वाला रिंगर, ठीक है। देखिए दोनों रिंगर इसका जो है ये सेम है, ठीक है। तो अभी हम थोड़ा मदरबोर्ड को यहाँ पर इसका फ्लैट को निकालते हैं, थोड़ा उसका अंदर थोड़ा देख लेते हैं। ठीक है, ये उसका आप थोड़ा कंपोनेंट को देख लीजिए, अगर आपको कुछ ज़रूरत आए तो आप वीडियो पॉज करके देख सकते हैं। ये क्वालकॉम का चिप लगा है, 8917 क्वालकॉम का चिप लगा हुआ है, ये सीपीयू है, क्वालकॉम का सीपीयू ये लगा हुआ है, ठीक है। ये जो बोर्ड है ये पूरा सील है, इसको आप नहीं निकाल सकते। ओके दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो, थैंक यू।